गाइस ये देखिए हमारे डॉक्टर साहब, अब करेंगे हम अनबॉक्सिंग। आप देखने कैसे हम करते हैं। ये हमारी सीजर हम ऐसे करते हैं, इसे हम काटते हैं बैंड और ये है स्पून, ये कर इससे हम सिरप लाते हैं। और ये थर्मामीटर, ये इधर रखते हैं। और ये है दान का तो क्या है ना का। हेलो गाइस, ये देखें, ये पाउडर दांतों में लगाने वाला और ये है स्पून गर्म पानी करने वाला बच्चों। इसको कहते हैं गर्म पानी बच्चों। ये अभी है हमारे कोर्स पेशेंट वाला और ये है ब्लेंडेड लाइनर दवाई वाला और ये है डैशन वाला पे और ये है टांगों में ऐसे वाला, ये देखिए। और ये भी है ऐसे, इसको भी करते हैं और इसको ऐसे भी टांगते हैं। और ये है ग्लासेस और ये देखिए ग्लासेस, ये डॉक्टर पैंट और ये है रेसन, इसे डालते हैं हम बाजू और इधर डाल सकते हैं, हम कमर पर लगा सकते हैं। तो ये है हमारी, दे सकते हैं हम टी डॉक्टर के पास होता है। तो ये अब ये है मेडिसिन, ये भी मेडिसिन है, इसको पीते भी हैं, ये दान खाने वाला, ये माइस तो उनको ज़िबा कर सकते हैं। तो ये है सीजर काटने वाला, मैं आपको दिखाती हूँ कैसे करते हैं सीजर का। ये भी सीजर ऐसे काटते हैं इसको। और ये देखिए दोनों चीज़ें, और ये भी मैट ब्रांडिश है और ये है हम इसके अंदर चीज़ें रखते हैं। और ये आपको भी चाहिए तो आप ये शॉप से ले सकते हो और आप नीचे से भी ले जाएंगे WA। आप गाइस आप ये हम वहाँ से भी ले सकते हैं। इसको आप नीचे से आप मोबाइल से ऑन करके इसको अपने मार्केट चल के मार्केट से ले आते हैं। बाय बाय गाइस।